एक बार की बात है, एक जंगल में एक तोते का राज्य था। जंगल में सभी पक्षी तोते की बहुत इज्जत किया करते थे। सभी उससे तोते महाराज कहकर बुलाते थे और तोते महाराज थे भी बहुत अच्छे। वे हमेशा सभी की मदद किया करते थे और ज़्यादातर अच्छे ही काम किया करते थे। तोते महाराज इतने अच्छे थे कि उस जंगल के सभी पक्षी उनसे बहुत खुश थे। इसी कारण पूरा जंगल खुशनुमा रहता था। तोते महाराज बहुत खुश थे अपनी ज़िंदगी में। उनकी एक बेटी भी थी जिसका नाम शहजादी एनाबेल था। लेकिन वो शहजादी एक चिड़िया थी। उसे बहुत हैरत होती थी कि उसके पिताजी एक तोता हैं और फिर वो एक चिड़िया कैसे। अरे मैं क्या करूं, मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। मेरे पिताजी एक तोते हैं लेकिन मैं एक चिड़िया कैसे। मैंने तो अब तक यही देखा है कि कौए के बच्चे कौए और चिड़िया के बच्चे चिड़िया होते हैं, तो फिर भी मैं एक चिड़िया कैसे। चलो पिताजी से ही चलकर पूछती हूँ इस बारे में। और फिर शहजादी एनाबेल अपनी यही समस्या लेकर तोते महाराज के पास जाती है और उनसे कहती है, पिताजी अच्छा हुआ आप जो मुझे यही मिल गए। आप कहीं बाहर नहीं गए किसी काम से। हाँ मेरी राजकुमारी, मैं आज कहीं बाहर नहीं गया क्योंकि आज मुझे कोई कुछ खास काम नहीं था बाहर। पर अचानक तुम्हारा यहाँ दरबार में आज आना कैसे हुआ? पिताजी पिताजी मैं एक बात को लेकर बहुत ज्यादा चिंतित हूँ। हाँ हाँ मेरी बेटी, बताओ क्या बात है। पिताजी मैंने तो देखा है कि चिड़िया के बच्चे चिड़िया और कबूतर के बच्चे कबूतर होते हैं, पर आप तो एक तोता हैं। फिर मैं एक चिड़िया कैसे हुई, बताइए ना पिताजी। मेरी बच्ची, मुझे पता था कि एक न एक दिन तुम बड़े होकर मेरे से ये सवाल जरूर पूछोगी। तो सुनो, वो राज जो मैंने अब तक तुमसे छुपाकर रखा हुआ था, ये बात कुछ सालों पहले की है। अरे आज तो बहुत मन कर रहा है मेरा बाहर घूमने का। मैं यहाँ बैठे बैठे बोर हो रहा हूँ। आज कहीं बाहर घूम कर आता हूँ। मैं काफी देर से इधर उधर उड़ रहा था, तभी मुझे एक जगह पर एक छोटी सी प्यारी सी चिड़िया दिखी। मैं झट से उसके पास जाकर बैठ गया, लेकिन मैंने देखा वहां उसके पास कोई भी नहीं था। मैंने सोचा थोड़ी देर इंतजार कर लेता हूँ, उसे वहां लेने कोई ना कोई जरूर आ जाएगा। तभी मैंने देखा कि उसे लेने वहां कोई नहीं आया है। वो एकदम अकेली थी, एकदम छोटी सी चिड़िया थी। तभी मैंने सोचा कि मैं इस छोटी सी चिड़िया को अपने साथ ले जाता हूँ। इसे पाल पोस कर शहजादी बनाकर रखूंगा। मैं उसे अपने साथ ले आया और पता है वो चिड़िया कौन है मेरी बेटी? वो चिड़िया तुम हो मेरी बेटी शहजादी एनाबेल। पिताजी मैं अब समझ गई हूँ कि मैं एक चिड़िया कैसे हूँ। बेटी एनाबेल, अब तुम जाओ और हमारे बगीचे में खेलो। मुझे और भी काम है अभी। यह सब सुनकर शहजादी एनाबेल अपने बाग में खेलने चली गई। सब कुछ ठीक था जंगल में। तभी एक दिन शहजादी एनाबेल की तबीयत अचानक से खराब हो गई। तोते महाराज ने बहुत इलाज कराया लेकिन शहजादी एनाबेल की तबीयत में कोई सुधार हो ही नहीं रहा था। अब मैं क्या करूं? मैंने कितने हकीमों को दिखाया, लेकिन मेरी बेटी की तबीयत है कि ठीक ही नहीं हो रही। इस तरह से तो ये और बीमार हो जाएगी। इसके बारे में मुझे कुछ ना कुछ तो सोचना ही पड़ेगा। तोते महाराज काफी देर तक सोच रहे थे। तभी उनके दिमाग में एक योजना आती है। हाँ हाँ, मुझे यही करना होगा। मैं पूरे जंगल में ऐलान करा देता हूँ कि जो भी मेरी बेटी एनाबेल को ठीक करेगा, मैं अपनी बेटी की शादी उससे कर दूंगा और अपनी जमीन का आधा हिस्सा भी उसको दे दूंगा। फिर देखते ही देखते पूरे जंगल में ये बात आग की तरह फैल गई। पहुँचते पहुँचते किसी तरह ये बात कालू कौए के कानों में भी पड़ गई थी।
अरे वाह, मजा आ गया। तोते महाराज ने क्या खबर सुनाई है, इसे सुनकर मजा ही आ गया। वो कितना खुशकिस्मत होगा जिसे शहजादी एनाबेल की शादी होगी। वैसे मैं कोई हकीम तो नहीं हूँ जो मुझे किसी का इलाज करना आता हो, फिर भी किस्मत आजमाने में क्या जाता है। मैं भी महाराज के पास जाऊंगा। अगर राजकुमारी मेरे से ठीक हो गई तो उनकी शादी मेरे से हो जाएगी और सारी दौलत भी मुझे मिल जाएगी। मैं तो पैसों से ही मतलब रखता हूँ, वरना भला मैं एक चिड़िया से शादी क्यों करूंगा। और फिर वह चालाक कालू कौवा उड़कर तोते महाराज के पास जा पहुंचा। वह अपने साथ कुछ दाने भी लेकर गया था। तोते महाराज, मैं शहजादी एनाबेल को ठीक कर सकता हूँ। मैं ये अपने साथ कुछ दाने लाया हूँ। शहजादी अगर ये दाने खाएंगी तो एकदम बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। कालू कोए, अगर ऐसी बात है तो शहजादी एनाबेल इसे जरूर खाएंगी। और फिर शहजादी एनाबेल उन दानों को खा लेती हैं, लेकिन उन्हें खाकर भी शहजादी एनाबेल की तबीयत में कुछ भी सुधार नहीं आता है। कालू कोए, तुम यहाँ आए ही क्यों थे हमारा मजाक उड़ाने के लिए? फिर दोबारा यहाँ मत आना और अपनी ये शक्ल कभी मत दिखाना। चले जाओ यहाँ से। और कई पक्षी भी आते हैं, पर किसी की भी इलाज से शहजादी एनाबेल ठीक नहीं होती। उसी जंगल में एक बहुत गरीब चिड़ा भी रहता था। वो चिड़ा लकड़हारा था। वो चिड़ा पक्षियों से पैसा लेकर उन्हें घर बनाकर दिया करता था, और फिर उन्हीं पैसों से जो भी दाना मिलता वह उन्हें खाकर अपना गुजारा किया करता था। उस चिड़े को भी महाराज के ऐलान के बारे में पता चल चुका था, इसलिए वह भी शहजादी के इलाज के लिए जाना चाहता था। अरे, मैं कुछ जड़ी बूटियों के बारे में जानता हूँ। उन्हें लेकर महाराज के पास चला जाता हूँ। क्या पता उन्हें खाकर शहजादी एनाबेल की तबीयत बिल्कुल ठीक हो जाए। और फिर वो चिड़ा लकड़हारा तोते महाराज के पास वह अपनी जड़ी बूटियां लेकर पहुंच जाता है। महाराज, मैं कुछ इलाज जानता हूँ। अगर आपकी इजाजत हो तो मैं ये जड़ी बूटियाँ शहजादी को खिला दूँ। हाँ हाँ चिड़े, अगर इसे मेरी राजकुमारी ठीक हो जाएगी तो जरूर खिलाओ। और अगर मेरी बेटी ठीक हो गई तो मैं तुम्हारी शादी उससे करा दूंगा और तुम्हें अपनी जायदाद का आधा हिस्सा भी दे दूंगा। नहीं नहीं महाराज, मुझे आपकी जायदाद में से कुछ भी नहीं चाहिए। मैं सिर्फ राजकुमारी एनाबेल से शादी करके उन्हें अपनी छोटी सी कुटिया में अपने साथ ही रखूंगा। चिड़े की बात सुन तोते महाराज हैरान हो जाते हैं। उन्हें कोई उम्मीद नहीं थी कि वह शहजादी एनाबेल को ठीक कर पाएगा। फिर एनाबेल उस चिड़े की कुछ जड़ी बूटियां खा लेती हैं। थोड़ी देर बाद उन्हें खाकर शहजादी एनाबेल की तबीयत काफ़ी बेहतर हो जाती है। महाराज, मैं जा रहा हूँ। कुछ दिनों में शहजादी जी की तबीयत बिल्कुल ठीक हो जाएगी। मैं फिर वापस आ जाऊंगा। इतना कहकर चिड़ा लकड़हारा वापस चला जाता है। फिर कुछ दिनों में शहजादी एनाबेल की तबीयत बिल्कुल ठीक हो जाती है। चिड़ा एक दिन तोते महाराज के पास वापस आया। तोते महाराज, अब तो शहजादी एनाबेल की तबीयत बिल्कुल ठीक हो गई है। अब आपको उनकी शादी मेरे से करा देनी चाहिए। लकड़हारे चिड़े की बात सुन तोते महाराज बहुत परेशान थे, और वह मन ही मन सोच रहे थे। मैं अपनी बेटी की शादी एक लकड़हारे से कैसे कर दूं? और मैं उसी टूटी झोंपड़ी में मेरी बेटी को वो रखेगा भी। मुझे कुछ और ही करना होगा। एक काम करता हूँ, इसे ऐसी जगह भेज देता हूँ जहाँ से ये कभी लौटकर ही नहीं आ सकेगा। चिड़े, अब तो तुम हमारे बहुत ही खास हो गए हो। तुम जंगल के सबसे किनारे जाओ और एक सुनहरा फूल लेकर आओ। वहां से वह फूल शहजादी एनाबेल को बहुत ही पसंद है। दोस्तों, इस कहानी का अगला भाग देखने के लिए हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सभी जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।